और शिक्षक 3 बार या 5 बार बोलो बिट्टू बका बका बिट्टू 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 बोलो। उनका परिवार यहाँ है तो वो बहुत दूर जो है वो 3 जिलों की बात हो रही थी, तो बहुत दूर वो कैसे जाएंगे। हम महिलाओं से भी मिलने की कोशिश की, हालांकि उन्होंने बहुत अच्छे से बात भी की, अपनी समस्या भी बताई, लेकिन कैमरे के आगे आने से उन्होंने मना किया। शायद बहुत सारे जो लोग हैं, बहुत सारे जो शिक्षक है हमारे, वो मीडिया के सामने आने से भी थोड़ा कतराते हैं, क्योंकि बहुत तरह की उनके भी बहुत तरह का दबाव होता है, बहुत तरह की चीजें होती है उसके साथ में। खैर देखिए कि होता है उसको लेके क्या बात बनी है कि नहीं। अभी तो 2 दिन के बाद ये सब कुछ तय होना है, मतलब और कुछ कुछ मामला आना बाकी है अभी, है ना। का जो डिमांड है करने का दर्जा है,